हेलो फ्रेंड, आपको एच की फैमिली चैनल में स्वागत है। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। आज हम लोग कॉर्पोरेट EX के बारे में बात करेंगे। ये हिमालय कंपनी बनाई गई नव सिरप है जो आप देख रहे हैं। इसके बारे में इसके प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, यूज के बारे में बात करेंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो। कॉर्पोरेट EX है जो शुगर फ्री मेडिसिन है, सिरप फॉर्म आता है, जो हिमालय की बनाई गई है। वो देखिए ऐसे भी है, कैप पर भी लिखा हुआ एच। ये इसमें प्राइस तो नहीं दिया हुआ है क्योंकि ये फिजिशियन है, सैंपल है। ये लेने से पहले आप अपने एक्सपायरी डेट और मैन्युफैक्चर डेट देख कर लिए। 60 ml की बोतल में आती है जो हिमालय की द्वारा बनाई गई है। इसका रिजल्ट बेहतरीन है, इससे साइड इफेक्ट नहीं पाया जाता है। जनरली यह बच्चों और एडल्ट में यूज करते हैं हम लोग। इसका यूज के बारे में बात करते हैं। ये कप में यूज किया जाता है, जैसे कि कैसा भी कप हो, वेट कप हो, ड्राई कप हो, इत्यादि प्रकार के कप हो आपको ले सकते हैं। ये बिल्कुल सेफ है, साइड इफेक्ट नहीं पाएगा। और कुछ भी साइड इफेक्ट दिखे तो लेना बंद कर दे और आप अपने डॉक्टर सलाह जरूर लें। ये जनरली 3 साल से 4 साल से ऊपर बच्चे हैं जो 12 साल तक हैं, 5 ml दे सकते हैं। बनाया गया है 2.5 ml, 5 ml, 10 ml। और जो एडल्ट है 10 ml सुबह शाम दोपहर 3 बार ये हम लोग लेते हैं। मगर आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह जरूर लें। कुछ इसका साइड इफेक्ट हो सकता है, जैसे कि खुजली, रीचिंग, नींद आना इत्यादि। इसे साइड इफेक्ट दिखे तो लेना बंद कर दें। अंत में मैं आपसे कहना चाहूँगा कि मेरी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।